हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चॅनल. दोस्तों देखिए ये हमारे अमरिया काका. क्यों काका हाँ. कसो काय तुम पानी छोड़ी रहा अभी एकमा बरसात का मौसम में? अरे यार पानी वो क्या वो ठोकारा का पड़ गया, उसको बाद में फिर उसको बाद में पानी नहीं आया, सोप लगाए तो अच्छा वो रपाना की संभावना है. तो अभी पानी छोड़ दिया मोटर का, तो अभी सही हो जाएगी. तो अभी सोयाबीन मतलब अच्छी उग जाएगी इससे. ये सोप सोप हाँ सोब अच्छी उग जाएगी उग जाएगी है नहीं. हाँ. हाँ देखो बरसात के मौसम में पानी देना पड़ रहा है किसानों को. ये देखिए